दोस्तों फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हाँ, हमारे पास एक और मशीन आया हुआ है। तो इसका जो प्रॉब्लम है, ये पानी बिल्कुल ठीक ठाक ही निकल रहा है और इसका मोटर थोड़ा सा आवाज़ कर रहा है, ठीक है। लेकिन इसका वॉशर मैंने 1 महीना पर लगाया था, तो मतलब ये चल रहा है कोई पानी, लेकिन पानी में थोड़ा फ़र्क आया है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, चल रहा है। मैं पानी देकर भी आपको दिखा देता हूँ। पहले इसे खोल लेता हूँ, फिर बाल्टी में थोड़ा पानी दे देता हूँ। ज़्यादा पानी हम लोग नहीं देंगे क्योंकि मशीन को खोलना पड़ेगा। बाल्टी को इधर रख देता हूँ। तो इसमें प्रॉब्लम है, आवाज़ ज़्यादा कर रही है मोटर। पानी मतलब 30% का फ़र्क आया हुआ है पानी में। तो हम लोग देखेंगे आज। मतलब इसका मुझे पानी देख कर लगता है इसका वॉशर भी ठीक ठाक ही है। सिर्फ हमको बियरिंग है, जो बियरिंग है उसको ही चेंज करना पड़ेगा, तो कम बन जाएगा। तो हम लोग पहले खोल लेते हैं मशीन को। पहले पानी को निकाल देते हैं, पानी को पहले निकाल देते हैं। तो आज हम इसको मतलब इसका आवाज़ कर रहा है, इसके लिए इसका बियरिंग को चेंज करेंगे। सिर्फ बियरिंग को चेंज करेंगे, आवाज़ कर रहा है इसकी वजह से। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए हम लोग इसको खोल लेते हैं। कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ बियरिंग को हम लोग चेंज करेंगे। आवाज़ बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो उसका बियरिंग को आपको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मोटर से ज़्यादा आवाज़ आती है, मेन प्रॉब्लम होता है। कुछ भी छेड़छाड़ करने की ज़रूरत भी नहीं है हमको, क्योंकि हम इसका बियरिंग को चेंज करेंगे सिर्फ। तो हम खोल लेते हैं। सारे कुछ खोल लिया। देखते हैं कैमरा में मेरा फिट है या नहीं। ये देखिए, इसका बियरिंग पूरा हिल चुका है और इसकी वॉशर थोड़ी घिस चुकी है। तो आज हम लोग एक और चीज़ सीखेंगे। तो इसमें जो प्रॉब्लम आया हुआ है, मैं देखता हूँ मेरे पास अगर इससे भी कम बन जाएगा। देख लीजिए, हम लोग इसको लगाएंगे सिर्फ, इससे भी पानी निकलेगा पहले जैसा। देख लीजिए, पूरा न्यू है, ठीक है। बियरिंग चेंज करने के बाद तो क्या करना पड़ेगा सिर्फ, क्योंकि इसका पानी ओके आ रहा है। हम लोग पहले बियरिंग को खोल लेंगे। तो मोटर हमारा ओके
ओके दिख रहा है, पूरा कुछ नहीं हो रहा है। ठीक है, तो हम लोग इसको खोल लेंगे। इसको खोलने के लिए आसान तरीका है पेचकस की मदद से। ये देखिए हमारा जो बेयरिंग था वो निकल चुकी है। ये देखिए इसका बेयरिंग आवाज़ कर रहा है, आपको सुनाई नहीं देगा। मैं कैमरा के पास से सुनाता हूँ, सुनाई नहीं देगा, इतना कम आवाज़ आ रही है। तो हम लोग पहले ये इसको उसके ऊपर मोबिल डालेंगे। थोड़ा मोबिल डालते हैं इसके ऊपर, जैसे कि ये रनिंग में आ जाए। आवाज़ जो कर रहे हो बेयरिंग की वजह से कर रही ज़्यादा। चला कर भी देख लेंगे। ठीक है, और इसका भी थोड़ा सा घिस चुकी है, मतलब जो बूस्ट है ये मतलब जो अगली वाले जो वीडियो में दिखाया था उससे भी बहुत कम है, तो इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। हम लोग बेयरिंग लगाएंगे। तो मार्केट में अभी फ़िलहाल एक दूसरी से खुला हूँ, तो इसको ही हम लोग लगा लेंगे। सॉरी, मेरा कैमरा थोड़ा हिल गया था। इसको लगाने का तरीका, इसके ऊपर एक ढांचा बना हुआ होता है, उसके ऊपर दबा दीजिए, ऑटोमेटिक घुस जाएगा। फिर इसको किसी हाथ से थोड़ा सा दबा दीजिए, इतना भी नहीं, थोड़ा सा गैप रखना भी चाहिए। देख लीजिए पेचकस गिर गया। तो हमारा बेयरिंग का चेंज का काम पूरा हो चुका है। बेयरिंग तो अभी हम लोग इस मोटर में, तो ये काफ़ी काला आ चुका है, लेकिन इसका पानी भी सही निकल रहा है। इसके लिए हम लोग इसका वाशर बिल्कुल भी नहीं चेंज करेंगे, इसका ये गैटिस चेंज करेंगे। चेंज करने का आसान तरीका बता दे रहा हूँ आपको, देख लीजिए। पहले आपको एक साइड आपको ओपन करना है, एक साइड। आपको दिख रहा है या नहीं दिख, मैं देख लेता हूँ। एक साइड आपको ओपन करना है। एक साइड आपको ओपन करना है। मैं इस वीडियो में वाशर का बारे में थोड़ा सा नॉलेज नहीं दूंगा, क्योंकि जो पहले वाले जो 2 वीडियो भेजा था उसके बाद और एक तो भेजा था इसमें पानी निकला, उसमें सारे वाशर के बारे में जानकारी है। ये मतलब 20% पानी कम दे रहा है, मतलब कस्टमर के हिसाब से। तो हम लोग क्या करेंगे,
20 को 100 कर देंगे। ठीक है, पहले देख लीजिए क्या क्या करना पड़ता है हम लोगों को। इसको करने के लिए ये पेचकस लाया था, किधर रखा मुझे अभी दिख नहीं रहा है, ये देख लेता हूँ। इधर एक तो मिला, इससे भी कम बन जाएगा। देखिए कुछ भी नहीं करना है, ठीक है, कुछ भी नहीं। सिर्फ आपको एक साइड को सिर्फ निकल लेना है। मतलब आपकी उसके ऊपर छेड़ा नहीं करना है। तो हम लोग एक को निकाल दिया, मतलब आप पूरा निकाल दूंगा, एक को आप किसी करके निकालना होगा। हम इसको ही इसके अंदर बैठाएंगे। ठीक है जी, कुछ भी नहीं करेंगे, सिर्फ आप देखते जाइए। इसको देखिए, सिर्फ इसको हम लोग चेंज करेंगे। तो ख़त्म हो गया, टाटा बाय बाय गुड बाय गया। तो हम लोग किसी चीज़ को धोने की भी ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ ही ऐसा है। आप इसको पुराना ही लगा दीजिए। फिर उसके बाद सेम प्रोसेस आपको जो दिखाया था, बैठ गया वो। ये भी बैठ चुका है, इसको भी बैठा दिया। सेम प्रोसेस, एक साइड लगाने का जो सेम प्रोसेस होता है वही होगा, और कुछ नहीं। पुराना वाला ही मैं लगा रहा हूँ, खुद देख लीजिए। सेम प्रोसेस, धोने मोने की कुछ भी यहाँ पर है। मेरा गिर गया था, ये रहा। सेम प्रोसेस, कुछ भी नहीं करना है। फिर हट दीजिए। इसके बाद से जो जो मैं वीडियो दूंगा, क्या क्या प्रॉब्लम आने से किस किस का दिक्कत है, मैं इस लाइट को देख के आप कैसे पता करेंगे मोटर में कहाँ पर प्रॉब्लम है। इस लाइट को देख के, मोटर में हो या वायरिंग में कहाँ पर दिक्कत है, इस लाइट को देख के आप पता कर सकता है। इसका वीडियो लाऊंगा, सिर्फ लाइट को देखना है, 2 मिनट, आपको सारी चीज़ के बारे में पता चल जाएगा। फुल वीडियो में लेकर आऊँगा। मतलब हम लोग जब काम करते हैं इस लाइट को देख कर ही काम करते हैं, उससे हम लोग को हर कोई चीज़ पता चल जाती है। ये कहाँ पर दिक्कत है, मोटर में या वायरिंग में
या बैटरी में, अगर मोटर में प्रॉब्लम होगा तो कहाँ पर है। दो चीज़ को आपको इसको रिपेयरिंग करने के लिए दो काम करना है। एक, इसका लाइट को देखना पड़ेगा गौर से, जो जो प्रॉब्लम मैं बताऊंगा, और मोटर को आवाज़ को सुनना पड़ेगा। मोटर पे जो साउंड आते हैं उससे आपको पता चल जाएगा जो जो प्रॉब्लम आता है। 100% आप ये सीख जाओगे। कुछ भी नहीं करेंगे, सेम प्रोसेस। तो घुमा कर एक बार देख लीजिए। हाँ, पूरा घूम भी रहा है। पानी गिरने का आवाज़ जो भड़भड़ करती है उसको भी आवाज़ दे रहा है। जो भी है आपके सामने ही है। देख लीजिए पूरा कंप्लीट। मैं कैमरा को जूम आउट कर लेता हूँ। अब इसको मैं लगा दूंगा यहाँ पर, फिर प्लास से उसको लगाऊंगा। लगा दिया। सेम प्रोसेस। लोग हम पानी देखेंगे पानी पहले से बड़ा है या नहीं। पानी बढ़े या ना बढ़े, पानी पहले जैसा ही निकलेगा, उससे थोड़ा सा ज़्यादा निकलेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। मुझे वीडियो पहले देख लीजिए। पानी बिल्कुल थोड़ा बड़ा नहीं होता है सिर्फ। यही होता है। तो अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, और थैंक्स फॉर वॉचिंग।